हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का छोटा भाई झारखंड से। आज हम लोग का गाड़ी में लोड हो रहा है गेहूँ भी है हैदराबाद के लिए। आज सुबह हम और मेरे भैया चल जाते हैं नाश्ता करने के। नाश्ते में खाते हैं समोसा और ब्रेड। यहाँ से हम लोग नए चल जाते हैं। कुछ ही दूर चलने के बाद मिलता है कि रेलवे फाटक। यहाँ बहुत ज्यादा ही भीड़ है। फिर हम बनाने लगता है खाना, चावल और पालक का सब्जी। खाना बन के हो गया था रेडी और हम आ जाते हैं मंडी में। मंडी में आने के बाद हम अपने गाड़ी को काटा करवा लेते हैं। काटा करवा के यहाँ से निकल जाते हैं। जहाँ हमारा गाड़ी लोड होगा वहाँ आके हम लोग खाने लगता है खाना। फाइनली अब हमारा गाड़ी लोड हो रहा है। हमारा गाड़ी पूरा लोड 12 बजे रात को होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।